यार एक बात समझ लो, अगर तुम्हारे कांटेक्ट में कोई बड़ा यूट्यूबर नहीं है तो बहुत मुश्किल है इस गेमिंग कम्युनिटी में ग्रो करना। चाहे तुम्हारा गेम प्ले और एडिटिंग कितना भी अच्छा हो, लोग उसमें बस गलतियां ही निकालेंगे। और वहीं अगर कोई ऐसा बंदा जिसको एडिटिंग नहीं आती हो, जिसका गेम प्ले भी अच्छा ना हो, लेकिन अगर वो किसी बड़े यूट्यूबर के जान पहचान का हो, तो वो आसानी से इस कम्युनिटी में ग्रो हो जाएगा। यार बहुत से ऐसे यूट्यूबर है, मैं नाम नहीं लूंगा, पर यार वो क्लियर एकदम दिखता है कि स्क्रिप्टेड वीडियो बना रहे हैं और बहुत सारे लोग उनको देखते हैं और सपोर्ट करते हैं। उनके मिलियन में सब्सक्राइबर हो गए हैं। तो यार मेरी इस वीडियो से अगर 10% ऑडियंस भी समझ जाए और स्क्रिप्टेड वीडियो देखना बंद करके ऐसे बंदों को सपोर्ट करने लग जाए जो मेहनत करते हैं, जो